का आईसी तो मिलेगा नहीं मार्केट में। आप लोग के पास दूसरा ऐसा किट है तो ये आईसी लगा सकते हैं, फिर भी ये किट जो है बनेगा। 802D आईसी का नंबर है ये ऑडियो किट है। तो यही ऑडियो किट जो है इसमें लगाने वाले हैं, तो ये किट जो है सही हो जाएगा। ये ब्लूटूथ किट लगा के इसको सही कर सकते हैं। पिन देख रहे हैं, ये पिन प्लस है, यहाँ पे बैटरी 5 वोल्ट लगेगा। ये जो पिन है ये ग्राउंड हो जाता है, आर इन लेता है यहाँ से, और यहाँ से स्पीकर का आउटपुट जो है निकलता है, ये आउटपुट है। ये प्लस पे हो कर लिए सोल्डिंग। यहाँ से ले लेते हैं ग्राउंड। ये जो दो वायर है स्पीकर का आउटपुट है, यहाँ से देख सकते हैं। इसको यहाँ पे देख लीजिए, इनपुट वाला यहाँ पे सोल्डिंग किए हुए हैं और ये किट बन करके रेडी हो गया है।